क्या आप भी इस आवाज से परेशान है? तो आइए बताता हूँ ये आवाज कैसे बंद होएगा 5 मिनट के अंदर। तो ये हमारे पास एक गाड़ी आई थी टीवीएस इंटोक, जिसमें की आवाज आ रहा था, ऐसे लग रहा था जैसे इसका क्रेन का साउंड आ रहा है। लेकिन इसमें बहुत से गाड़ी में ऐसे होता है ये टीवीएस इंटोक में, जो कि इसका ये वन वे आवाज मारता है और बहुत से लोगों को नहीं समझता। तो ऐसे अपने गाड़ी का उन इंजन खुलवा के बैठ जाते हैं। तो ये एक बार अगर तुम चेक कराते हो गाइस तो तुम्हारा पैसा बच सकता है। ऐसे वीडियो नॉलेज लेने के लिए अब्दुल आर्टिस्ट को फॉलो करो गाइस। अपने गाड़ी का ये आवाज मारे तो चेक कराओ गाइस।